ऐसे फैक्ट जो आपको चौंका देंगे। नंबर 1, जब इंसान छींकते हैं तो उनका दिल 1 मिली सेकंड के लिए रुक जाता है। नंबर 2, दुनिया में सबसे ज्यादा स्टूडेंट इंडिया के लखनऊ सिटी के स्कूल जिसका नाम द सिटी मॉन्टेसरी है, जिसमें रोज 56,000 स्टूडेंट पढ़ने आते हैं और इसका नाम गिनीज बुक में भी रिकॉर्ड है। नंबर 3, एक आदमी ने जहर का टेस्ट पता करने के लिए अपनी जान दे दी। जहर खाते ही कॉपी में उसके टेस्ट के बारे में लिखने लगा, जिसमें उसने बताया कि इसका टेस्ट कड़वा और थोड़ा खट्टा होता है।